टूथलेस अब खतरे में था। सरदार ने आदेश दिया, इसे पकड़ लो। भीड़ टूथलेस पर झपटती है। टूथलेस चुपचाप पकड़ लिया जाता है। पापा, टूथलेस दुश्मन नहीं, मेरा दोस्त है। उसने मुझे अपने घोंसले तक भी ले गया था। सरदार गुस्से में, कल सुबह हम घोंसला ढूंढेंगे और सारे ड्रैगनों का सफाया कर देंगे अगली सुबह। टूथलेस को साथ लेकर वे निकल पड़े ड्रैगनों के घोंसले की ओर। भारी खोजबीन के बाद घोंसला मिल जाता है।